हेलो बच्चों, स्वागत है आपका इस नए वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे बर्ड्स नेम। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और सीखते हैं बर्ड्स नेम, पक्षियों के नाम। ये है क्राउ, और क्राउ को हिंदी में क्या कहते हैं? क्राउ को हिंदी में कौवा कहते हैं। क्राउ यानी कि कौवा। नेक्स्ट है पीजन। पीजन को हिंदी में क्या कहते हैं? पीजन को हिंदी में हम कबूतर कहते हैं। पीजन यानी कि कबूतर। नेक्स्ट है स्पैरो। स्पैरो को हिंदी में क्या कहते हैं? स्पैरो को हिंदी में गौरैया कहते हैं। स्पैरो यानी कि गौरैया। नेक्स्ट है कुकू। कुकू को हिंदी में कोयल कहते हैं। कुकू यानी कि कोयल। नेक्स्ट है वल्चर। वल्चर को हिंदी में क्या कहते हैं बच्चों? वल्चर को हिंदी में गिद्ध कहते हैं। गिद्ध, वल्चर यानी कि गिद्ध। नेक्स्ट है पैरोट। पैरोट को हिंदी में क्या कहते हैं बच्चों? पैरोट को हिंदी में तोता कहते हैं। पैरोट यानी कि तोता। नेक्स्ट है पीकॉक। पीकॉक को हिंदी में क्या कहते हैं? पीकॉक को हिंदी में मोर कहते हैं। पीकॉक यानी कि मोर। नेक्स्ट है पीहेन। पीहेन को हिंदी में हम मोरनी कहते हैं। पीहेन यानी कि मोरनी। नेक्स्ट है हुप्पू। हुप्पू को क्या कहते हैं बच्चों? हुप्पू को कहते हैं हुदूद। हुप्पू यानी कि हुदूद। नेक्स्ट है बैट। बैट को हिंदी में क्या कहते हैं? बैट को कहते हैं चमगादड़। बैट यानी कि चमगादड़। नेक्स्ट है किंगफिशर। किंगफिशर को हिंदी में क्या कहते हैं? किंगफिशर को हिंदी में राम चिरैया कहते हैं। नेक्स्ट है आउल। आउल को हम उल्लू कहते हैं। आउल यानी कि उल्लू। नेक्स्ट है ऑस्ट्रिच। ऑस्ट्रिच को हिंदी में क्या कहते हैं? ऑस्ट्रिच को हिंदी में शुतुरमुर्ग कहते हैं। ऑस्ट्रिच यानी कि शुतुरमुर्ग। नेक्स्ट है पैट्रिज। पैट्रिज को हिंदी में क्या कहते हैं? पैट्रिज को हिंदी में तीतर कहते हैं। पैट्रिज यानी कि तीतर। नेक्स्ट है वुडपीकर। वुडपीकर को हिंदी में क्या कहते हैं? वुडपीकर को हिंदी में कठफोड़वा कहते हैं। वुडपीकर यानी कठफोड़वा। नेक्स्ट है क्रेन। क्रेन को हिंदी में सारस कहते हैं। क्रेन यानी कि सारस। नेक्स्ट है हेरॉन। हेरॉन को हिंदी में हम बगुला कहते हैं। हेरॉन यानी कि बगुला। नेक्स्ट है डव। डव को क्या कहते हैं बच्चों? डव को हिंदी में कहते हैं फाख्ता। डव यानी कि फाख्ता। नेक्स्ट है वीवर बर्ड। वीवर बर्ड को हिंदी में बुनकर पक्षी कहते हैं। वीवर बर्ड यानी कि बुनकर पक्षी। नेक्स्ट है पेलिकैन। पेलिकैन को हिंदी में जल पक्षी कहते हैं। पेलिकैन यानी कि जल पक्षी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें, और नई नई वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पे रोज आएं। मिलते हैं, बाय बाय।